पढ़ा लिखा है? ये पास हूँ, सच कहता हूँ। ये देखो मेरी डिग्री साथ साथ लिए फिरता हूँ मैं। ये देखो, ये देखो। ईमानदार हो? सच्चाई और ईमानदारी का सबसे पहला इनाम मुझे मिला है, पुणे का मेडल। ये देखो। जवान हो, मेहनत कर सकते हो? डबल जवान हूँ, 24 घंटे दिन में काम कर सकता हूँ। कोई करा के देख ले। तुम्हें काम नहीं मिल सकता। काम नहीं मिल सकता? पढ़े लिखे ईमानदार मेहनती जवान को काम नहीं मिल सकता? क्यों नहीं? ये कि ये बम्बई है मेरे भाई, बम्बई बड़ा शहर। यहाँ सच बोलकर पेट भरने का रास्ता ढूंढने से नहीं मिलता,